Hello everyone, we have already studied what is workforce participation rate. We have also read about the different categories of workers, about self-employed, casual wage and regular salaried workers, how much they constitute in the total employment, in the total workforce of our country. All these things we have already studied. Now the topic before us is the sectoral composition of workforce, yani kis sector mein kitne log kaam karte hain. So we will see according to NCERT employment in firms, factories and offices. So distribution of workforce by industrial sector. In your earlier classes, for example in class 10, you have already studied about different sectors of the economy. We have divided the economy into three sectors, broadly into three sectors, primary, secondary and tertiary. So today we will study how much workforce is there in particular sector. In the course of economic development of a country, jaise hi country ki economic development hoti hai, labor flow agriculture se other related activities ko shift karta hai. Jaise agriculture se ek general shift rehti hai ki agriculture se log industry mein shift karenge aur industry ke baad services sector mein shift karenge. This is the reason why people migrate from rural areas to urban areas. Okay, और rural areas यानी agriculture से अगर industry में shift करना है तो rural areas से उनको urban areas में जाना पड़ेगा employment के लिए. तो इस तरह से agriculture का share धीरे धीरे employment पर घटता जाता है और industry and service sector में बढ़ता जाता है. Generally हम economic activities को 8 different categories में divide करते हैं. इन 8 डिफरेंट कैटेगरीज को फर्दर हमने सिंपलीफाई किया है और सिर्फ तीन सेक्टर्स में ही सभी को वो कर दिया है, हमने एडजस्ट कर लिया है. जनरली 8 डिफरेंट इंडस्ट्रियल डिविजन्स आर एग्रीकल्चर. एग्रीकल्चर क्या है डिटेल में आपने लोअर क्लासेस में पढ़ा है. माइनिंग एंड क्वारिंग, मैन्युफैक्चरिंग, इलेक्ट्रिसिटी, गैस एंड वाटर सप्लाई, कंस्ट्रक्शन, ट्रेड, transport and storage and services. These are the 8 different industrial divisions. Okay, so for simplicity, all the working persons engaged in these divisions can be clubbed into 3 major sectors. Kaun se 3 major sectors? Primary, secondary and tertiary. 3 major sectors are primary, secondary and tertiary. This table is very important for you. The data is of the year 2011-12 mein किस सेक्टर में कितने लोग काम कर रहे थे वो यहाँ पे दिखाया गया है. प्राइमरी सेक्टर में आपको ये डाटा सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, इसको तो भूलना ही नहीं है. प्राइमरी सेक्टर, इन द प्राइमरी सेक्टर 48.9% ऑफ द वर्कफोर्स वाज एंगेज्ड इन दिस सेक्टर. सेकेंडरी सेक्टर में 24.3% लोग काम कर रहे थे और टर्शियरी या सर्विस सेक्टर में हम कहें तो 26.8% पीपल वर वर्किंग देयर इन टर्शियरी सेक्टर और सर्विस सेक्टर. ओके, आउट ऑफ द टोटल 100 you can see maximum people works in the primary sector. Primary sector में क्या आता है, एक एक sector को हम detail से पढ़ेंगे. यहाँ पे distribution of workforce by industry दिया गया है. देखो यहाँ pie chart से बताया गया है, you can also construct pie charts. You can see primary sector constitute the major share, almost 50% है ना. तो उसके बाद दूसरा major share है tertiary sector का और third है secondary sector. Let us see what is primary sector. Primary sector में आपने देखा 48.9% यानी 49% workers engaged हैं primary sector में, है ना. तो 49% workers engaged हैं और 64% works in rural India. Rural urban के according और sex के according, place of residence और sex के according further division दी गई है. प्राइमरी सेक्टर में आप देख सकते हो, टेबल को देख के ही आपको एनालाइज करने को भी कहा जा सकता है, जैसे मैंने पिछली वीडियोज में भी आप लोगों को बताया है. इफ the table is given and you have to analyze it in your exam, simply aap analyze karenge isko ki in primary sector according to place of residence maximum proportion of people were engaged in rural sector and urban area constitute very less number. Okay, dekh rahe hain primary sector mein rural area mein 64% people kaam kar rahe hain, lekin urban area mein agriculture to hota nahi hai na, jab primary sector nahi hota isliye bahut kam log एंगेज होते हैं प्राइमरी सेक्टर में. वुमेन
का शेयर अगेन ज़्यादा है मेल के कंपैरिजन में, क्योंकि फीमेल्स एग्रीकल्चर का काम ज़्यादा संभालती हैं, मेल्स आउटर वर्क ज़्यादा करते हैं। सेकेंडरी सेक्टर में हम देखते हैं कि रूरल पीपल बहुत कम एंगेज होते हैं, क्योंकि सेकेंडरी सेक्टर में मैन्युफैक्चरिंग आता है, कंस्ट्रक्शन आता है, उसमें बहुत कम एवेन्यूज या लोगों के पास मौके होते हैं, अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं कि वो रूरल एरियाज़ में काम कर सकें। बहुत कम अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं सेकेंडरी सेक्टर की रूरल एरियाज़ में। अर्बन एरियाज़ में ज़्यादा लोग हैं कंपेरिजन टू द रूरल एरिया। मैन यहाँ पे अर्बन एरिया में अगेन ज़्यादा हैं और वुमेन कम काम करती हैं सेकेंडरी सेक्टर में। टर्शियरी सेक्टर में अर्बन एरिया में ज़्यादा लोग काम करते हैं, रूरल एरिया में देख रहे हो बहुत कम है। इन केस ऑफ सेक्स अगेन मैन हाईली इम्प्लाइड इन दिस सेक्टर इन टर्शियरी सेक्टर बिकॉज अपॉर्चुनिटीज आर देयर इन टर्शियरी सेक्टर। सो मैक्सिमम पीपल आर एंगेज्ड हियर, मैन ही ज़्यादा काम करते हैं यहाँ पे सर्विस सेक्टर में भी। और अगेन वुमेन का जो शेयर है टोटल वर्कफोर्स में वो कम है, 17% वुमेन ही टर्शियरी सेक्टर में काम करती हैं। इन दिस वे यू कैन एनालाइज डाटा। हियर यू कैन सी 64% ऑफ पीपल इन रूरल एरियाज डिपेंड्स ऑन एग्रीकल्चर, फॉरेस्ट्री एंड फिशिंग। तो प्राइमरी सेक्टर में क्या आता है मेनली ये तीन, ठीक है, ये याद रखना है आपको, एग्रीकल्चर, फॉरेस्ट, फिशिंग, माइनिंग, क्वारिंग, जो वो भी इसी में ही आता है। तो एग्रीकल्चर मेजर सोर्स है एम्प्लॉयमेंट का, एज यू कैन सी 49% लोग काम इसी में कर रहे हैं, तो एग्रीकल्चर मेजर सोर्स है एम्प्लॉयमेंट का। नेक्स्ट, रूरल एरियाज में मैन एंड वुमेन वर्कर्स आर कंसेंट्रेटेड इन प्राइमरी सेक्टर में मैन वुमेन वर्कर की कंसेंट्रेशन ज़्यादा है, 63% फीमेल वर्कफोर्स है कंपेरिजन टू मेल। फीमेल की पॉपुलेशन पे फीमेल की जो शेयर है टोटल वर्कफोर्स में इन रूरल एरियाज वो ज़्यादा है, बिकॉज मैन गेट अपॉर्चुनिटीज बोथ इन सेकेंडरी सेक्टर एंड सर्विस सेक्टर। नाउ व्हाट इज सेकेंडरी सेक्टर? सेकेंडरी सेक्टर में माइनिंग एंड क्वारिंग आता है, मैन्युफैक्चरिंग आता है, इलेक्ट्रिसिटी, गैस एंड वाटर सप्लाई एंड कंस्ट्रक्शन। दिस यू नीड टू लर्न, माइनिंग, क्वारिंग, कंस्ट्रक्शन, मैन्युफैक्चरिंग, इलेक्ट्रिसिटी, गैस एंड वाटर सप्लाई, दीज आर डिफरेंट सेक्टर्स विच सब सेक्टर्स विच आर इंक्लूडेड इन सेकेंडरी सेक्टर। सेकेंडरी सेक्टर में ये चार आते हैं, माइंड में रखना है आपको, लर्न करना है। सेकेंडरी सेक्टर प्रोवाइड्स एम्प्लॉयमेंट 24% ऑफ द वर्कफोर्स, ठीक है, सेकेंडरी सेक्टर में 24% लोग काम करते हैं, 24% वर्कफोर्स आउट ऑफ द टोटल वर्कफोर्स जो लोग काम करते हैं हमारी कंट्री में, उसके 24% 24% वर्कफोर्स सेकेंडरी सेक्टर में काम करती है। प्राइमरी सेक्टर को प्राथमिक क्षेत्र कहते हैं, सेकेंडरी को द्वितीय क्षेत्र कहते हैं और टर्शियरी को तृतीय क्षेत्र कहते हैं, ठीक है। द्वितीय क्षेत्र में 24% वर्कफोर्स काम करती है। सेकेंडरी सेक्टर गिव एम्प्लॉयमेंट टू अबाउट 35% ऑफ अर्बन वर्कफोर्स। अर्बन की बात करें, जैसे अपने टेबल में भी देखा तो 35% लोगों को काम मिलता है सेकेंडरी सेक्टर में अर्बन एरियाज में। 24% रूरल वर्कर्स को भी काम मिलता है, इसमें आ जाता है इंडस्ट्रीज, कंस्ट्रक्शन एंड अदर इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज। ओके, द थर्ड इज टर्शियरी सेक्टर। टर्शियरी सेक्टर, टर्शियरी सेक्टर सर्विस सेक्टर। सर्विस सेक्टर में जैसे आठ मेन एरियाज थे जहाँ एक्टिविटीज थी, उन आठ एक्टिविटीज को हमने तीन में क्लब कर लिया, तो ट्रेड, ट्रांसपोर्ट एंड स्टोरेज एंड सर्विसेज, ये तीन चीज़ें आती हैं टर्शियरी सेक्टर में। हैव टू लर्न दिस। सर्विस सेक्टर में इंश्योरेंस सर्विसेज, बैंकिंग सर्विसेज, ट्रांसपोर्ट सर्विस, बहुत सारी सर्विसेज जो भी हैं वो टर्शियरी सेक्टर में ही आती हैं। अबाउट 27% ऑफ वर्कफोर्स ऑफ वर्कर्स आर एंगेज इन द सर्विस सेक्टर। अगेन अगर हम बात करें अर्बन रूरल के अकॉर्डिंग, तो 60% अर्बन वर्कर्स सर्विस सेक्टर में ही एंगेज हैं, और सर्विस सेक्टर प्रोवाइड करता है एम्प्लॉयमेंट को टू ऑनली अबाउट 16% ऑफ रूरल वर्कर्स, ठीक है। तो सर्विस सेक्टर के मेन जो अपॉर्चुनिटीज होती हैं वो अर्बन एरियाज में ही होती हैं, इसीलिए रूरल एरिया के लोग बहुत कम एंगेज हैं सर्विस सेक्टर में, क्योंकि उनको गांव से शहर को जाना पड़ेगा अगर उन्हें एम्प्लॉयमेंट चाहिए टर्शियरी सेक्टर में या सर्विस सेक्टर में अगर उनको काम करना है। दिस इज ऑल अबाउट इन सेक्टोरल कंपोजिशन ऑफ वर्कफोर्स। थैंक यू फॉर वॉचिंग।